नो बॉब चैलेंज पार्ट 3। आज देखते हैं कौन ज्यादा बॉब निकालता है। मेरी 3 निकाली, दो हुई है, 3 निकाल के दो भाई। ही हुई है। मेरी एक भी नहीं। मेरी भी नहीं। झूठा अंदर निकाल रहा है ना तू। देख देख निकली। तीसरी, चौथी, पांचवी। तीन ही हुई है। नहीं तीन ही हुई है। ठीक हो गई। अंदर निकाल रही है। 6 के साथ पता नहीं, आप कमेंट चार हुई है। चार। झूठा गई। कमेंट करके बताओ ये कम पीती है कि नहीं। मेरी एक ही हुई है, आप इसकी गिन के बताओ कितनी टक्कर मारी है इसने। 6-7 ही हुई है बस। नहीं, ज्यादा हुई है। आप 6-7 कमेंट करके 6-7 बताना। हुई है गाइस।